क्या हो गया, क्या हो गया? मैंने दुकान की सफाई करी थी और बैग स्पेस खराब हो गया भाई। तो क्या तोड़ेगा, आराम से दबा ले। अब देख चल गया, चल गया। यार ये मसला है, ये प्रिंटर भी काम सही नहीं कर रहा इसका। ये देखो क्या हो गया? लगाना कार्टून। कार्टून नहीं लगाने यार, रुक जा यार, कीबोर्ड सही करना यार। लग हुआ ये। ओ भाई, क्या क्या चेंज कर ले, क्या हो गया? भाई देखो कीबोर्ड नहीं है, गरीब आदमी है भाई। अबे तेरे पास 450 का कीबोर्ड भी है कोई? भाई गरीब आदमी हो भाई, 450 की बात कर रहे हैं, मेरे पास 4 रुपये नहीं है। लानत है भाई। ये भाई अनप्लग कर दो। क्या क्या कर क्या रहा है तू, ये खोलने वाला है? हाँ अबे कीबोर्ड कौन खोलता, पागल? अभी हम खोलूँगा। ये हो गया भाई अनप्लग। और ये देखो भाई, औजार हम मुँह पे ही रखते हैं। अच्छा अबे तो वही मोबाइल वाली किट है। हाँ ऐसे ही कुछ है यार, ये बचपन के जब ज़माने थे ना तब हमने खरीदी थी। खोलने का कीड़ा था बचपन से। गुड गुड गुड। वो चीज़ नजर आए खोल डालो। बंद होगी कि नहीं होगी इस बात की गारंटी नहीं है। बाद में तू कर लेगा खर्चा, पहले नहीं करेगा। तो पहले कर, बाद में करने का फ़ायदा ये है कि सीखने को मिल जाता है ना यार। बड़ी तरह की पेचकस है इसके अंदर तो साले में। यार इसमें मुझे याद नहीं है, इसमें काफ़ी किस्म के टूल्स हैं। और ये जो डेलिकेट चीज़ें हैं ना इलेक्ट्रॉनिक्स की, उसके लिए इस्तेमाल होता है। जैसे मोबाइल हो गई, जो बारीक स्क्रूज इसमें लगते हैं, ठीक है, लैपटॉप के स्क्रूज होते हैं उस पर। हाँ, बड़े अजीब अजीब से मुंह होते हैं यार स्क्रू के। त्रिकोण शेप का भी होता है एक बार तो मैं देख के मैं जब मैंने इसका हेड देखा तो मैंने बोला यार इस तरीके का इस किस्म का स्क्रू तो मैंने ज़िंदगी में देखा ही नहीं। फिर पहले मैंने हेड देखा, बाद में मैंने स्क्रू देखा। 600 तो रट लगे अच्छा, हुए। वैसे तेरे को तजुर्बा है कोई कीबोर्ड खोलने का? यार 2006 में एक बार खोला था कीबोर्ड। 2006 में? अबे साले 25-30 दफ़ा रिसाइकल हो चुका हो कीबोर्ड। वो भाई आपने बोला तजुर्बा, तो तजुर्बा बता दिया पहले। लानत है भाई तेरे तजुर्बे वहाँ पे। से काउंट कर लो आप। बेटा वो 2006 में तू होगा कितना साल, खोला नहीं होगा, तोड़ा होगा तूने। नहीं अच्छा उस टाइम पे जब हमारे पास शॉप थी। अब्बा ने कूटा भी होगा तेरे को उसके ऊपर। नहीं अब्बा नहीं था ना, मसला यही है। ये रुक जा भाई, ओए तेरी, ये क्या? मट्टी का खजाना भाई। अच्छा भाई इसको झाड़ते हैं, सही है, झाड़ के दिखाते हैं फिर इसकी शक्ल। हाँ भाई। अच्छा भाई हमने झाड़ दिया ऊपर ऊपर से। अब ये साफ कर दिया कपड़े से इसके पूरा। स्क्रूज लगे हुए हैं, ये लेयर बाहर आएगी, ठीक है, ये मैं खोल रहा हूँ, फिर अंदर से साफ करेंगे। तो ये हाँ भाई, खोल लिया। हाँ भाई खुला हुआ ये स्क्रूज नीचे वाले के, ठीक है भाई। अच्छा भाई सीन ये है कि ये जो इसके पॉइंट्स है ना, ये बटन प्रेस करते हैं। हाँ तो इनको साफ़ करेंगे, इसको साफ़ करेंगे, ठीक है, ठीक है। फिर आपसे मिलते हैं। हाँ भाई। अच्छा भाई ये 3 इस पे लेयर्स लगी हुई हैं, ठीक है, ये हम उठा रहे हैं। ये लेयर्स बड़ी नज़ाकत वाला काम है यार, काफ़ी डेलिकेट काम है। तो क्यों खोले जा रहा तू टेप है? अभी तो अंदर मट्टी है ना यार, अगर मैंने ये नहीं खोला ना, ये देखिए ये चिपक गया है, ठीक है। तो ये खोला, इसको अंदर से साफ़ करा, इसको बाद एक और लेयर है उसको खोला, अंदर से साफ़ किया, और उम्मीद है कि आपका कीबोर्ड ओके हो जाएगा। 2 लेयर्स हैं। हाँ ये सारे कनेक्शन देखो यहाँ पे गए हैं छोटे से कार्ड में, ठीक है भाई। तो उसको अंदर से साफ़ करते हैं। ठीक है, ठीक है। अभी हमारा मेन मसला है बैक स्पेस को साफ़ कर लेते हैं भाई। और कोशिश करोगे डायरेक्ट हाथ ना लगे ना, ठीक है। हमें इसकी साइंस नहीं पता, हमें इसकी केमिस्ट्री भी नहीं पता। गुड गुड गुड। अच्छा भाई ये लेयर साफ़ कर दी है, ठीक है, ये लेयर बिछा रहे हैं। और ये ये देखिए पॉइंट दिखाए में कहाँ से कहाँ बैठेगा, ठीक है। ये लगाने के बाद हम ये देख ले भाई यूएसबी कनेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। कहाँ ये जगह नहीं, ऊपर लगा दे। लग गया भाई, लग गया भाई। ये यूएसबी पहली बार में कभी नहीं लगती।
ये भी अच्छा, फट है। अभी नज़र तो आ नहीं रहा, लेकिन चलो एंटर। बैक स्पेस और एंटर का मसला था, हाँ। ये आ गया, ठीक है। सब टाइप हो रहा है और ये आ गया बैक स्पेस। अरे कैसे बेहतरीन प्यार से यार। चलेगा। इंटर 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 भी अटक रहा था ना तेरा। ठीक है भाई, ये एंटर चल गया। हम्म, ये बैक स्पेस। ठीक है भाई, बेहतरीन बस काम इसको हो गया। पैक करेंगे और कनेक्ट करेंगे। गुड हो गया यार, ये तो खर्चा बच गया तेरा। हाँ।